एक बार की बात है, एक गांव में टुनटुनी नाम की गरीब और दयालु चिड़िया रहा करती थी। उसके माता पिता का एक्सीडेंट में देहांत हो चुका था। अब वो अकेले ही रहती थी और लीची बेचकर अपना गुजारा करती थी। वो रोज जंगल जाकर लीची ढूंढती थी। उसे जहाँ भी लीची का पेड़ मिलता वो उसमें से लीची तोड़कर रोज बाजार में बेच दिया करती थी। एक दिन की बात है, वो बाजार में लीची बेच रही थी, तभी उसके पास मुनमुन नाम की एक घमंडी चिड़िया आती है और वो कहती है, अरे ओ चिड़िया, कल तूने मुझे लीची दिया था, तुझे याद है? हाँ दीदी, मुझे याद है। क्या हुआ बताइए? तूने तो कहा था कि तेरे सारे लीची ताजे होते हैं, पर वो लीची तो सड़े हुए थे और मेरे घर पर मुझे बहुत डांट पड़ी। मेरे सारे पैसे बर्बाद कर दिए तूने। नहीं दीदी, आपको कोई गलतफहमी हुई है। मेरे लीची खराब हो ही नहीं सकते। मैं तो रोज जंगल जाकर लीची लाती हूँ, रोज मैं ताजे लीची लाती हूँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो तू क्या कहना चाहती है कि मैं झूठ बोल रही हूँ? मैं थोड़े से लीची के लिए झूठ बोलूंगी? मैं अमीर घर की लड़की हूँ, मैं झूठ नहीं बोलती। मुझे पैसों की कोई कमी नहीं है, समझ आया तुझे? ठीक है दीदी, शायद मेरी लीची ही खराब होगी, कोई बात नहीं, मैं आपको उसका जुर्माना दे देती हूँ। मैं अभी आपको लीची दे देती हूँ, उसके बदले आप उसे ले जाओ, मुझे आप पैसे मत देना। टुनटुनी बहुत भोली थी और इसी बात का फायदा उस चिड़िया ने भी उठा लिया। वो खुशी खुशी वहाँ से लीची लेकर चली जाती है। टुनटुनी अपने घर आ जाती है और सोचती है, पता नहीं उन दीदी को मेरे लीची खराब कैसे लग गए, शायद लीची ही खराब होगा। अब तो मुझे जंगल जाकर और भी ध्यान से लीची लाना होगा। मैं एकदम ताज़ा लीची लाऊंगी और भी ज्यादा ताज़ा लीची लाऊंगी, फिर किसी को मुझसे शिकायत नहीं होगी। अगर ऐसा ही चलता रहा फिर तो मुझसे कोई लीची खरीदेगा ही नहीं, तो फिर मेरा गुजारा कैसे होगा? मैं एक काम करती हूँ, अभी लीची तोड़ने के लिए चली जाती हूँ। ये कहकर टुनटुनी जंगल की ओर निकल पड़ती है। आज जंगल में बहुत देर चलने के बाद भी उसे लीची का कोई पेड़ नहीं मिलता। वो एक जगह पर पहुंच जाती है जहाँ पर उसे लीची का एक बहुत बड़ा सा पेड़ दिखता है, जिस पर बहुत सारे सुंदर सुंदर लीची लटके हुए थे। वो उसे देखकर खुश हो जाती है और उसे तोड़ने उसके पास चली जाती है। इससे पहले कि वो लीची तोड़े, उस पेड़ से आवाज आती है, टुनटुनी, टुनटुनी, ऐसा मत करो टुनटुनी, तुम मेरे पेड़ से लीची मत तोड़ो, मुझे बहुत दर्द होता है, मत तोड़ो टुनटुनी एक पेड़ को बोलता हुआ देखकर बिल्कुल हक्का बक्का रह जाती है। वो कहती है, क्या ये तुम पेड़ हो? ये तुम बोल रहे हो? ऐसा कैसे हो सकता है भला? टुनटुनी, मैं कोई आम पेड़ नहीं हूँ, दरअसल मैं एक परी हूँ, लेकिन मुझे एक जादूगरनी ने पेड़ बनाकर रख दिया है ताकि मैं लोगों की मदद ना कर सकूं। जब भी कोई यहाँ आता है मेरे पेड़ से लीची तोड़कर ले जाता है, लेकिन मुझे बहुत तकलीफ होती है। तुम बहुत दयालु प्रतीत हो रही हो, इसलिए मैं तुम्हें कह रही हूँ, मेरी लीची मत तोड़ना टुनटुनी। ठीक है परी, अगर ऐसा है तो मैं तुम्हारी लीची नहीं तोड़ूंगी। किसी को तकलीफ देकर मुझे क्या फायदा होगा? लेकिन मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे माता पिता नहीं हैं, मुझे लीची की बहुत जरूरत है। मैं रोज बाजार में लीची बेचकर ही अपना गुजारा करती हूँ। कोई बात नहीं, मैं कहीं और जाकर लीची ढूंढती हूँ। रुको टुनटुनी, मैं तुम्हें लीची तो नहीं दे सकती, लेकिन हाँ मैं तुम्हारी मदद जरूर कर सकती हूँ। परी अपना जादू चलाती है और टुनटुनी के पास बहुत बड़ा सा लीची आ जाता है। टुनटुनी उसे देखकर कहती है, परी, ये लीची तो बहुत सुंदर लग रही है, ये कितनी अद्भुत है, इतनी बड़ी लीची तो मैंने कभी नहीं देखी। मैं इस लीची को किसी को नहीं दूंगी, मैं इसे हमेशा अपने पास संभाल कर रखूंगी। टुनटुनी, मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम इस लीची को ले जाकर घर में मत रखना, तुम इसे ले जाकर अपने आंगन में गाड़ देना, फिर 2 दिनों के बाद तुम्हें इसका कमाल नजर आएगा। टुनटुनी परी को धन्यवाद करके अपने घर आ जाती है। वो आंगन में उस लीची को गाड़ देती है और वापस लीची बेचने चली जाती है। इसी तरह 2 दिन बीत जाते हैं। सुबह सुबह जब टुनटुनी अपने घर से बाहर निकलती है तो वो देखती है कि जहाँ पर उसने लीची को लगाया था वहाँ से एक बहुत बड़ा लीची का घर निकल आया है, जो बड़ा ही शानदार और खूबसूरत लग रहा है। अरे वाह, ये क्या हो गया? ये तो लीची का घर बन गया, ये तो बहुत सुंदर लग रहा है।
मुझे इसके अंदर जाकर देखना चाहिए। टुनटुनी उस घर के अंदर जाती है। वो देखती है अंदर से वो घर और भी ज्यादा सुंदर है। तभी उस घर से आवाज आती है, टुनटुनी, मैं इस घर की रखवाली करती हूँ और मुझे तुम्हारी भी रखवाली करनी है। मुझे उस परी ने आदेश दिया है कि मैं तुम्हारी रक्षा करूँ, इसीलिए मैं यहाँ हूँ। टुनटुनी, तुम बहुत दयालु हो और तुम्हें अब फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। तुम इस घर से बाहर निकल कर तो देखो, तुम्हारे आंगन में एक बहुत बड़ा सा लीची का पेड़ निकल आया है। अब तुम उस पेड़ में से लीची तोड़कर आराम से बेच सकती हो और इस घर में अपनी जिंदगी खुशी खुशी बिता सकती हो। टुनटुनी बहुत खुश हो जाती है। वो जल्दी से घर के बाहर निकल कर देखती है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा सा लीची का पेड़ निकल आता है जिसमें बहुत सारे लीची लगे हुए थे। अब टुनटुनी की सारी समस्याएं दूर हो चुकी थी। वो रोजाना उस पेड़ में से लीची तोड़कर बेचने चली जाती थी। टुनटुनी बहुत तरक्की करने लग गई। अब उसने एक बड़ा सा दुकान खोल लिया जिसमें वो फल बेचा करती थी। तभी एक दिन मुनमुन वहाँ पर आ जाती है। अरे, ये तो टुनटुनी है ना? ये तो वो भिखारन गरीब है। ये तो फल बेचा करती थी। ये आज इतनी अमीर कैसे हो गई? इसने एक दुकान खोल लिया, पर ऐसा कैसे हुआ? मुझे भी इस बारे में जानना होगा। उस दिन टुनटुनी जब अपने घर जाती है, मुनमुन चिड़िया उसके पीछे चली जाती है और छिपकर उसका घर देख लेती है और सारी कहानी भी उसे पता चल जाती है। अच्छा, तो ये बात है। अब तो मैं भी उस जंगल के लीची वाले पेड़ के पास जाऊंगी और उससे एक बड़ा सा लीची मांगूंगी। फिर मेरे पास भी ऐसा ही शानदार घर होगा। फिर क्या था, मुनमुन चिड़िया लालच में बह गई और वो जंगल में चली गई। उसे वो लीची का पेड़ नजर आ गया। तभी वो परी कहती है, रुको रुको बच्ची, तुम कौन हो? यहाँ क्या कर रही हो? तुम मेरे पेड़ में से लीची तोड़ने तो नहीं आई? देखो, तुम मेरी लीची मत तोड़ना, उसके बदले तुम जो कहो मैं तुम्हारी मदद कर दूंगी। तुमने टुनटुनी को जो बड़ा सा लीची दिया था वो मुझे भी दो। मुझे भी एक शानदार लीची का घर चाहिए। नहीं नहीं, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती। अरे, मैं तुम्हारी मदद ऐसे कैसे कर सकती हूँ? टुनटुनी तो बहुत गरीब थी, इसलिए मैंने उसकी मदद की। पर तुम तो अच्छे खासे घर की लग रही हो, तुम्हें इस मदद की क्या जरूरत? जाओ जाओ, मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगी। सोच लो, अगर तुमने मेरी मदद नहीं की तो मैं अभी तुम्हारा पेड़ काट दूंगी। परी डर जाती है। वो समझ जाती है कि मुनमुन बहुत लालची है। वो उसे सबक सिखाना चाहती थी। ठीक है, तुम मुझे मत काटना, मैं तुम्हें एक बड़ा सा लीची देती हूँ। ऐसा कहकर वो मुनमुन को एक काला सा बड़ा लीची देती है। उसे देखकर मुनमुन कहती है, ये क्या है परी? ये तो सड़ा हुआ लीची है। ये तुम मुझे क्यों दे रही हो? तुम मेरे साथ धोखा करना चाहती हो? नहीं नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहती। अरे, दरअसल बात ये है कि ये जादुई लीची है। ये जितना सड़ा हुआ होता है उतना ही सुंदर और बड़ा सा घर निकलता है, इसलिए मैं तुम्हें ये दे रही हूँ। तुम्हारा घर तो टुनटुनी से भी बड़ा हो जाएगा। जाओ जाओ, ले जाओ इसे और अपने आंगन में गाड़ देना। मुनमुन परी की बातों को सच मान लेती है और वहाँ से चली जाती है। घर आकर उस लीची को अपने आंगन में गाड़ देती है और अपने घर चली जाती है। 2 दिनों के बाद जब वो अपने घर से बाहर निकलती है तो देखती है कि वहाँ पर लीची का एक बहुत सुंदर घर निकल आया है। वो बहुत खुश होती है और घर के अंदर चली जाती है। तभी वहाँ पर एक जादुई डंडा आता है और उसकी खूब पिटाई करता है। अरे नहीं नहीं, कौन है? कौन मुझे मार रहा है? नहीं नहीं, मुझे मत मारो मुझे। कौन हो तुम? क्यों मार रहे हो मुझे? छोड़ दो मुझे, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मुझे छोड़ दो। मुनमुन बहुत रोने और चिल्लाने लगती है। तभी वो डंडा वहाँ से गायब हो जाता है। मुनमुन जल्दी से उस घर से बाहर निकल जाती है। वो अपने घर में जाने को सोचती है। तभी वो देखती है कि वहाँ पर उसका घर है ही नहीं। अरे, ये क्या हो गया? मेरा घर कहाँ चला गया? मेरा घर तो यहीं पर था ना। मेरा घर कैसे गायब हो गया? नहीं नहीं, ये क्या हो गया? तभी जादुई लीची के घर से आवाज आती है, मुनमुन, तुम एक बहुत लालची लड़की हो। तुम्हारी लालच की वजह से ही ऐसा हुआ है तुम्हारे साथ। टुनटुनी तो बहुत अच्छी थी, वो बहुत गरीब थी। आज भी वो बहुत दयालु और बहुत अच्छी है। वो लोगों की मदद भी करती है। और तुम तो सिर्फ लालची हो, लालची। तुम्हारे पास
तुम्हारा घर था, लेकिन फिर भी तुम और शानो शौकत पाना चाहती थी। अरे अगर तुम्हें ये शानो शौकत चाहिए भी था तो तुम्हें उसके लिए मेहनत करनी चाहिए, ना कि इस तरह से किसी से जबरदस्ती वो चीज लूटना चाहिए। तुम्हें इसी का फल मिला है। जाओ, अब तो तुम्हारा खुद का घर भी गायब हो गया है। अब तुम्हें अपनी गलती का एहसास होगा। मुनमुन अपनी गलती समझ जाती है, उसे अपनी गलती का अफसोस होता है। इधर टुनटुनी अपने लीची के घर में आराम से रहने